my name. As you all know, today I think we are honored to have with us after a while Zaheer Ahmed Maharvi and Muhammad Ziaullah Qureshi. And the chief guest, Zaheer Ahmed Maharvi, who is also going to address today the topic, the projection of regional and national literature. About Zaheer Ahmed Maharvi, I must say that he is one of the most renowned personalities in Pakistan right now. You must have seen, you must have been using social media, so there is prevailing with his famous Gharwan Jiya Nahi, Jiya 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 Nahi. So it is prevailing. So about him, I must say that he has also got the Pride of Performance by the President of Pakistan. So this is also one of the features that we are also proud of, because he is also from Miyawadi. So when he enters, so I also would like to request you, by standing you will have to clap to receive him over here. Within a few seconds, we are going to have Mr. Zaheer Ahmed Maharvi and Muhammad Ziaullah Qureshi over here. So this desperate wait is about to an end. So Sir Majid will also be leading them to enter in this hall. So whenever they enter, so you must stand up and have a huge clap for them. Thank you. So we are honored to have Zaheer Ahmed Maharvi, Pride of Performance. So thank you so very much, Zaheer Ahmed Maharvi, Muhammad Ziaullah Qureshi. And now I think, because I have already said there is a lecture on national and regional literature, and because the time is short, so I would not like to stay here for a while. But before this, definitely I think I would like to introduce both of these personalities, especially Zaheer Ahmed Maharvi. I have already told you that he has also got the Pride of Performance Award from the President of Pakistan. So this is the Pride of Miyawali. The major feature with his poetry, I must say, like, he has got, there are many poets across Miyawali or in Saraiki belt. His speciality is that mostly I think they are supposed to get their fame through the singers. So he is the only poet that I have seen, even during the course of last 20 to 30 years, that because of him, the singers are getting the fame. So this is his quality. And one more, I think, very important thing about him is that he has given the recognition to Saraiki up to international level, because there are many Pakistanis across the world. They were not aware of those, I think, properly Saraiki. Since that day, I think his recent, poetry has prevailed all across on social media, especially Gharwan Jiya Nahi, Jiya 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 Nahi. So this has given Saraiki a special recognition across the world. So we are also proud of this as well. Along with that, there is Muhammad Ziaullah Qureshi. He's also a renowned poet in Urdu. And I think one verse that I still remember, kis tarah se tark kar dun sochne ki aadatein, kis tarah se tark kar dun sochne ki aadatein, zehn ki viraniyon ka khauf rehta hai mujhe. So without any further delay, first of all, in your huge clap, I would like to request Ziaullah Qureshi to please come forward and deliver verses, along with that, if there is any message. So most welcome, Ziaullah Qureshi. बहुत शुक्रिया. सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ माजिद जहांगीर साहब का, रफीला कुरैशी और तमाम जो इस अकेडमी के मोजेज टीचर साहिबान, कि आपने मुझे ये मौका फराहम किया कि यहाँ जो ताज़ा जहन हैं उनके सामने अपनी, उनसे हम कलाम होने का, अपनी बात उनके सामने रखने का. और शायरी जो आप देखते हैं कि हमारे जो निसाब में पढ़ाई जाती है, जो हमारा अदब हम पढ़ते हैं, तो वो उसमें माजी का अदब है ज़्यादा, आपका जो अमीर गालिब, तो उसमें मुश्किल स्टूडेंट को जो जिस तरह वो पढ़ाया जाता है, तो अक्सर जो स्टूडेंट होते हैं वो इस चीज़ से मुतरफ़िर हो जाते हैं. मुश्किल जो कि उसमें शायरी होती है, अदब होता है, तो अदब से जो दिलचस्पी जिस तरह पैदा की जाती है, तो जिस तरह अब ये अब पूरी तहरीक चल रही है कि निसाब के बजाय ज़ुबान लैंग्वेज पर तवज्जो दी जाए, कि आप पहले ज़ुबान सीख लें,
क्योंकि पहला जो मरहला है वो ज़ुबान का है, उसके बाद नेक्स्ट जो है वो आप लिटरेचर, और लिटरेचर फिर उसका भी एक मुख्तलिफ दर्जे हैं, अवामी भी है आपको सामने लिटरेचर है, फिर जो अगर आप क्लासिक में चले जाएँ तो मुश्किल हैं। अब जो स्टूडेंट को आप जिस तरह 11वीं 12वीं की क्लासेज हैं उनमें जो पढ़ाते हैं, गालिब की जो मुश्किल गज़ल है, मुझे एक मिसरा ज़हन में आ रहा है कि मौज हर दाम में है हल्का सदगाम निहंग, मौज हर दाम में है हल्का सदगाम निहंग, देखें क्या गुजरे है कतरे पे गुहर होने तक। तो ये इस तरह की मुश्किल शायरी जब आप इब्तदा में उनको स्टूडेंट को पढ़ाते हैं तो वो बजाय उनकी दिलचस्पी पैदा होने के उनके लिए मुश्किल पैदा होती हैं, और वो जो अदब से वो दूर होते हैं इस वजह से, क्योंकि हर जो स्टूडेंट है वो लाजमी नहीं है कि वो उसके अंदर जो यानी शायरी या अदब या उससे एक सलाहियत हो समझने की, बहुत सारे लोगों को मजबूरन पढ़नी पड़ती है ये शायरी उस निसाब में। तो बेहतर ये है कि जो हमारे हम असर यानी हमारे जो ज़माने में जो जो ज़बान में शायरी हो रही है, ज़ाहिर वो हम उसको आसानी से समझ सकते हैं। ये बहुत अच्छे इकदाम है माजिद जहांगीर साहब का कि उन्होंने ये स्टेप लिया है कि कम से कम हमें पता चले कि हमारे जो जो असरी अदब है वो कैसा है, उसमें क्या लिखा जा रहा है, और बिलखसूस ये पाकिस्तान तो बिलमूम है, लेकिन आप देखें कि मियांवाली में जो शायरी हो रही है, जिस तरह ज़हीर अहमद महारवी हैं वो सराइकी से है, अब लिटरेचर किसी भी ज़बान से हो, चाहे वो सराइकी से हो, अंग्रेज़ी से हो, जिस ज़बान से भी हो, अदबी है। तो ये बड़ी खुशाइंद बात है कि जो हमारे मियांवाली से जो हमारे जो अदब तख्लीक हो रहा है तो उसको मुतारफ़ कराने के लिए उन्होंने मौका दिया है हमें, तो शुक्रगुजार हूँ मैं इसका। ज़्यादा गुफ्तगु इसलिए नहीं करूँगा कि हमारे ज़हीर अहमद महारवी बैठे, उन्होंने बात करनी है, तो ज़्यादा बेहतर यही है कि क्योंकि वो साइड पर भी मोहसिन और गालिब के नाम से भी वो मारूफ है कि तन्हा तन्हा घर से बाहर जाना ठीक नहीं, तन्हा घर से बाहर जाना ठीक नहीं, तुम मासूम हो और ज़माना ठीक नहीं, तन्हा घर से बाहर जाना ठीक नहीं, तुम मासूम हो और ज़माना ठीक नहीं, ऐसी चीज़ें दूर से अच्छी लगती हैं, ऐसी चीज़ें दूर से अच्छी लगती हैं, चांद को अपने पास बुलाना ठीक नहीं। दूर हो गए हैं ख्वाब आँखों से, दूर हो गए हैं हम किताबों से, दूर हो गए हैं ख्वाब आँखों से, दूर हो गए हैं हम किताबों से, दूर हो गए हैं तितलियाँ उड़ गई हैं फूलों से, तितलियाँ उड़ गई हैं फूलों से, रंग फूलों से दूर हो गए हैं, तितलियाँ उड़ गई हैं फूलों से, रंग फूलों से दूर हो गए हैं, कैसे पहुँचेंगे वो हकीकत तक, कैसे पहुँचेंगे वो हकीकत तक जो सवालों से दूर हो गए हैं, से उतर तो नहीं गया है कहीं जनून सर से, उतर तो नहीं गया है कहीं ये कैस दश्त में, मर तो नहीं गया है कहीं जनून सर से, उतर तो नहीं गया है कहीं ये कैस दश्त में, मर तो नहीं गया है कहीं, जला रहा हूँ मगर जल नहीं रहा कब से, जला रहा हूँ मगर जल नहीं रहा कब से, दिया हवाओं से डर तो नहीं गया है कहीं। मैं मज़ीद चूँकि वक्त की कमी है तो सिर्फ इतना बताना चाहूँगा, क्योंकि अदब किसी भी कौम की शनाख्त होती है, और बारह मैं ये बात कह चुका हूँ, बल्कि क्लासेस का जब हमने आगाज़ किया था लैंग्वेज क्लासेस का, तो मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि मैं खुद अंग्रेज़ी अदब का तालिब इल्म हूँ, और जो अंग्रेज़ी अदब मैंने पढ़ा है और जो उर्दू अदब मैंने सुना है, अगर मैं उसका तकाबली जायदा लूँ तो जो हमारा उर्दू अदब है वो उसे कहीं आगे है, ज़खामत के लिहाज से, ख़यालात, तख़य्युल, जो भी आप कहें, हर लिहाज से मैं उर्दू लिटरेचर को अंग्रेज़ी अदब से बहुत आगे समझता हूँ। और जब बात आ जाए सराइकी की, तो सराइकी अदब यकीनी तौर पर यह भी एक बहुत मीठी ज़बान है, और इसका अदब भी उतना ही उसमें शाइस्तगी है, उसमें गहराई है, लेकिन उसको रंग देने वाले लोगों में जिन शुरा ने यहाँ पर मियांवाली में स्पेशली मैं नाम लेना चाहूँगा, मोहम्मद महमूद अहमद, मज़हर नियाज़ी, नज़ीर याद,
तो इसके अलावा पुराने जो शायर, अब मुझे नाम उनके नहीं याद, लेकिन जो असर हाजिर किए, लेकिन इस तमाम चीज़ को जो अरूज तक पहुंचाया, वो हमारी खुशकिस्मती कि आज हमारे दरमियान मौजूद। तो आपकी भरपूर तालियों में मैं बुलाना चाहूँगा, यहाँ पर दावत देना चाहूँगा, दावत खिताब हमारे आज के जो टॉपिक है कि हमारा जो इलाकाई और कौमी अदब, इस पर एक उसका जायज़ा। तो आपकी भरपूर तालियों में मोहम्मद ज़हीर अहमद बहारवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रगुजार हाँ भाई रफ़ीउल्लाह कुरैशी दा, माजिद भाई दा, ज़िया भाई दा, कि इन्हें मेरे को मौका दिता है कि मैं तुहारे नाल कुछ गुफ्तगू कर सकूं। आज तो कोई गालिबन ढाई त्रै साल पहले ज़िया मेरे नाल है, इंडस आर्ट्स कौंसल वालों का एक नेटिव लैंग्वेज प्रोग्राम है इस्लामाबाद, दोस्तों सराइकी की नुमाइंदगी मेरे को दी। उ लैक्चर तो बाद जड़े वेले असं बहर निकले हाँ तो सबको दरवाजे से कुछ स्टूडेंट्स मिले और मेरे को आते पेन भी सर जड़े वेले तुसा जड़ी जुबान है तुसा शायरी करेंदे हो, जड़े वेले उसकी गल आती है तो तुसा जड़ा ना मन साइडेड थी वेंदे। कतन मकसद यह नहीं होंगे, पहली तो गल है कि दुनिया की जी मादरी जुबान है वह मुहब्बत है। जुबान बाद की गल, असं जड़े वेले जुबान की गल करेंदे हाँ अस कें स्पेसिफिक एक जुबान की गल ना करेंदे, पर नेटिव लैंग्वेज पूरी दुनिया के हज़ारों की तादाद मौजूद हैं, उन्होंने लिटरेचर भी तकलीफ थी पे, लेकिन इन दी एंड नेटिव लैंग्वेज तो कें इंटरनेशनल लैंग्वेज से असं वेंदे हाँ और जी को एक्सैप्ट करेंदे हाँ कि बतौर इंटरनेशनल लैंग्वेज जो है वो अस उसको एक्सैप्ट करके उसके कम शुरू करेंदे हाँ, या उसको राबते की जुबान का ना देंदे हाँ, या उसको असं कारोबारी जुबान का ना देंगे। अच्छा लैंग्वेज भी बाद की गल है, पहले लिटरेचर वास्ते जी इंपोर्टेंट शे लैंडस्केप होंगे, कें भी राइटर वास्ते तुसा किड्स को पढ़ते हो, तुसा कें बे शायर को पढ़ते हो, तो अपने लैंडस्केप की गल करें, तो लैंडस्केप जी पहली शे जिसको अस खिता आते हैं या वो जी वसू अस उसको आते हैं, वसबा आते हैं, असं वसेब आते हैं, पहली शे वो होंगे बाद जुबान आती है। अच्छा जुबान व लैंडस्केप जुड़े होंगे आपस में, मिसाल के तौर पर रसूल हमजा तौफ द मेरा दागिस्तान स्टूडेंट्स शायद पढ़ी होवे, बड़ी खूबसूरत किताब है, जो नहीं पढ़ी हो तो उसको पढ़ो। उस देश विच ना चूंकि वो रसूल हमजा तौफ की आप बीती है, उस विच मतलब कि जी उसके दादे का दौर गुजरा है या उसके वालिद महमूद का दौर गुजरा है, तो उस दौर के वाकियात उस दौर के उस दौर की सिंगिंग की गल करें, उस दौर के लिटरेचर की गल करें। अच्छा उसकी आप बीती उस लिखेंदा है कि सारे पास एक ऐसी गल ही भी है कि जिस उत्ते कत्ल थी सकते, और वह गल ये है कि शाला ते को अपनी मादरी जुबान भूल वे, ये उन्होंने पास मतलब है कि बतौरे गल यूज किया वेंदा है जुमला कि जिस उत्ते कत्ल थी सकते हैं कि शाला ते को अपनी मादरी जुबान भूल वे। अच्छा दागिस्तान एक छोटा जहा कस्बा है, सदा उसका गाँव है, और उसकी जुबान का नाम मेरे जहन च नहीं आता पाया। उस वाक्य दसेंद है वह मैं तो दसी वजा पहले कि रसूल हमजा तौफ जड़े वेले शहर हिजरत करें है, तो उसको पड़ोसन एक बुढ़िया आदि है भाई मेरा पुत्र है के, और वह गुम थी गया, जड़े वे तू शहर वजे ना तो वह तेको मिल दे तो तू वापस के ना, तो काफ़ी अरसा उसको गुलेंदा रहा। एक नहीं फुटपाथ पर वो बैठा है, वो पूरा सदा गाँव पेंट की तो है एक बंदे, उसके को पुछे तो वो दोस्त है जो बचपन गाँव छोड़ गया, उसके को पुछे भी तू वल के नहीं है सके यार, मैं अपने मुश्किल वक्त अपने गाँव को छोड़ गया हाँ, हूँ वापस वेंदा मेरे को बड़ी शर्मिंदगी थी है कि मैं अपनी माँ को कड़ा जवाब दे सवाल। अच्छा वापस ना आया वो जो रसूल हमजा तौफ वापस आए अपने गाँव, उसकी माँ को गए तो उसकी माँ उसके को पुछे भाई वो ठीक वधे उस तिल आ उसके वाल आते हैं उसकी शबाहत कि माँ के लाड आते। अच्छा इतने वो दसेंदा है कि सारे पास जड़े वेले एक औरत अपना दुपट्टा सिर तू ला के अपने गल ही सड़ गते दी है, इट्स मीन कि उसका कोई मर गया है। मैं तो दसे ना कि खिते दे नाल जड़ा ना वो रस्म रिवाज और खिते दे नाल लिटरेचर ना वो सफर करें ना क्यों, तो उन्होंने पास ये एक रिवाज मौजूद है कि जड़े वेले एक औरत अपने गल दे विच दुपट्टा पहनती है चा, इट्स मीन कि उसका कोई मर गया है।
तो जो रसूल हमजा तौफ वापस वन लगे तो उसको उन्हें सदे तो पूछे बुढ़िया ने कि तू जुबान केड़ी बोल ले। उन्हें आख्या भी उतों की जुबान बोल ले। तो बुढ़िया ने अपना दुपट्टा ला के अपने गाले छड़ी मेरे वास्ते मर गई। जड़िया कौम हैं ना वो जुबान चाहे जड़ी भी बोली वेंदी पे। अच्छा हूँ इतने असं जो वे डिफरेंशिएट कर सारे तो खैर नेटिव लैंग्वेजेस के लोगों की जी तहरीक इस इन्होंने अड़न जी काम करें पे सारा तो इकतदार के लोगों को मुतालबा है कि जी नेटिव लैंग्वेज है एटलीस्ट तुम फिफ्थ क्लास तक अपने बच्चों को पढ़ाओ। असा मैं आप तजर्बा किया है मेरी बेटी पैदा थी है मेरी मिसिस चूंकि उसकी एजुकेशन कराची की है उत्थे उसकी पढ़ाई वगैरह जारी उसकी उर्दू अच्छी है। मैं बेटी पैदा थी तो मैं वो अपनी मिसिस के हवाले कर दी। अच्छा बेटा पैदा थे उसको मैं आप फोन करके दी। अच्छा मेरे बेटे और मेरी बेटी के कॉन्फिडेंस के जमीन आसमान का फर्क है सिर्फ लैंग्वेज की वजह से। लैंग्वेज असं जो वे गल करें तो अस इंटरनेशनल लैंग्वेज की जी गल करें इंटरनेशनल लैंग्वेज तो बगैर तो कोई हल ही कोई नहीं ना। देखो इंसान हैं कितने इंसान दुनिया के वस्ते पे कें ना कें शायद कम्युनिकेशन तो कर सन अस तो जाहिर है बहुत जरूरी है। पर अस नेटिव लैंग्वेज को छुड़े तो अस एक जुबान के जिले थे सो अपना पूरा टब्बर चाह के खड़ना पौधा। इट्स मीन कि अस अपना रहन सहन अपने रिश्ते अपना खिता अपनी लैंग्वेज कि शे अस चाह के खड़ सा। अच्छा दूजा मैं एक होर चीज़ दोस्तों के अक्सर डिस्कस करेंदा रहना भाई असा 1400 साल तू अलहम्दुलिल्लाह मुसलमान हाँ लेकिन असा तो हाल ही गड़ोलियाँ भरें असा खारे चढ़ते हाँ असा लाले जाग गाने अस ये कितने ये खिते दे विच मौजूद है। इतने 7000 साल पुरानी इंडस वैली की जी है हिस्ट्री मौजूद है और लैंग्वेजिज मौजूद हैं उसके और सब तो कदीम लैंग्वेज सराइकी है सारे को। अच्छा मैं कोई एक नहीं दोस्त आखा भाई जहीर तुसा जुबान जड़ी है ना सारी तो हिंद को है तो तुसा क्यों सराय किया दो। मैं उसको आके भी तू मेरे को हिंद को दीरू वे ती सुना रहे मेहमान गेन सा। अच्छा वो एक आम एक लेमैन जड़िया गल् होंदियां वो डिफरेंट होंदियां एक पढ़े लिखे लोगों की गल जी होंगी वो डिफरेंट होंगी। अच्छा असा जड़े वेले चूंकि मेरा टॉपिक है नेटिव लैंग्वेजिज का असा जड़े वेले पश्तो की हिस्ट्री दे दें साकू के खुशहाल खान को गिन के बहुत सारे नाम मिलते हैं लिटरेचर के असा सिंधी को दे दें तो सारे को अयाज महमूद जे लोग मिलते हैं सारे को सूफियाज बहुत सारे। अच्छा नेटिव लैंग्वेज के जितने भी तो कादावर शख्सियात मिल सन या लिटरेचर क्रिएट करने लोग मिल सन वो सूफिया है और अंदर इस खिते सूफिया की लैण है कि तुसा दाता साहब को देख गिनो या ख्वाजा गुलाम फरीद साहब को देख गिनो या ख्वाजा गुलाम फरीद साहब तो बाद अहमद खान तारे को देख गिनो या इन बाकी तो एक अमामी लिटरेचर होंगे तखलीक पे होंगे लोग सुनते ही पे होंगे मिसाल तौर तो शाकिर शुजाबादी को सुनते उस ठीक है एक अमामी मतलब है कि वो स्टैंड शायर त जितना भी वड़ा अदब साकू मिलता है वो साकू नेटिव लैंग्वेज मिलता है असा कें। अच्छा ये एक सादे कोल नहीं तुसा देखो कि जड़े जड़े लहजे दे विच कुरान पाक नाजिल थिया वो लहजा मतलब है कि चूंकि जुबान मुतासर थी पेन तो बादूम थींदा वेंदा तो अलहदा खैमे ला के दिते उन्होंने लोगों भाई इन लिटरेचर जुबान है जी कितें उस तू जड़ा ना वो मुतासर न थी तो लोग तो अपनी जुबाना का ख्याल रखेंगे। असं तो बड़े खुशकिस्मत लोग हाँ कि असं तो इतने हुक्मराना खिते एक ऐसे खिते से बैठे जी हुक्मरान जी जुबान है। अच्छा तुसा ये भी देखो कि हिस्ट्री के जदा भी कोई हमलावर कें खिते आया तो दो चीज़ों गिन क्या एक मजहब गिन क्या है एक जुबान गिन क्या है ये दो शहीं गिन क्या है जिसकी बेस के उत्ते सरवाइव किया। इट्स मीन कि जुबान कितनी है जमीन तो जुबान जी है ना उस रसूल अहमद तौफ भी लिखें कि जमीन तो जी जमीन और जुबान है ये तो खसा ही कोई नहीं देना तो वो असा जुबान के मामले बहुत औकात कितें ना कितें कंपलैक्स का शिकार थे पे होंगे और अपने बच्चों को असं कें ओपरी जुबान दें गिन के वेंदे पे हालांकि उन्होंने एज नहीं होंगी ये एज के नाल चीज़ा रिलेट कर कि एज के जुबान असं बच्चों को सिखा सकते हैं जो अब्जॉर्ब कर सकते हैं कतन मकसद ये नहीं कि तुसा कोई जुबान मिसाल तौर पर हूँ इतने सारे मुल्क के चाइना की ज़्यादा इंटरफेरेंस थी शुरू थी गई तो लोग चाइनीज नहीं रुझान लोगों का बदता पे तो कतन इसका मतलब ये नहीं भी मेरा बाल जरा अम मसे बोल दे और मैं उसको चाइनीज ला दे सा ये तो कोई मतलब है कि बेतुकी जी गल उसी तो वो एक एज है कि जिस एज के वन के असं स्टूडेंट को इंटरनेशनल लिटरेचर के नाल वन के असं उनको इंट्रोड्यूस करा सकते हैं उस वेले कि वो अब्जॉर्ब भी कर सकते हैं। अच्छा इतने सराइकी चूंकि मेरा टॉपिक है मैं गुजारिश की थी है कि इंटरनेशनल मैं मास्टर वैसे उर्दू की तो है काफ़ी पुराना मेरा बावन कलाउन भी सारा उर्दू के दोस्तों के नाल है
ज़िया तो को कुछ गल्ला दसेंदे पे हन सारे कोल एक तो मसला है कि असा एक और चीज से भी जेडे नेटिव लैंग्वेजेस से अस लोग हां असा एक और चीज से भी जोर देंदे पे हां एक पहली गल मैं तो अर्ज कर छोड़िए कि असा आदियां भी जेड़ा एटलीस्ट प्राइमरी तई फिफ्थ तई तालीम है वो नेटिव लैंग्वेज दे दी वे तुझे सारे नज़दीक कोई एक कौमी जुबान कोनी सारे नज़दीक हर जड़ी जुबान है कौमी जुबान जड़ी नेटिव लैंग्वेज है वो कौमी जुबान कौम वसदियाँ पे मिसाल के तौर पर पश्तून कौम है सारे को बलोची कौम है सारे को सिंधी एक कौम वसदी पी है खित है सराइकी एक खित है सारे को पोटवारी एक खित है तो ये नेटिव लैंग्वेज दरअसल एक नैशनल लैंग्वेज सारियाँ असा ये हतक करें असं जे वे उन्होंने नेटिव लैंग्वेज का आख दें जिन्हें मैं याद रखलो तो हाँ तो असं कें एक स्टैंड जो वे पहुंचा तो बड़ी खुशी के नाल अकसा भाई सारी सारी जी जुबान है वो नैशनल लैंग्वेज है इट्स नॉट रीजनल लैंग्वेज तो इस उत्ते भी असं कोशिश करें पे हाँ कि जिते कित मौका मिलता है या लिखण पढ़ण या बोलण का तो बंद कोशिश करें अच्छा मेरे तो लोग सवाल करें भी तुसा सारे दोस्त वाले उर्दू लिखण वाले तुसा मास्टर उर्दू कीते तुसा जड़े वो सराइकी दे विच क्यों लिखे मैं एक दिन मेको प्रोफेसर सलीम अहसन साहब मेरे टीचर हैं मैं उन्होंने मेको आख्या भी जुबान के ना जहीर मौजज़े होंदे ने मैं उन्होंने तो पूछा भी मौजज़े केड़े होंदे ने जुबान दे उन्होंने फरमाया भी जुबान का सब तो वड्डा मौजज़ा है कि साकू ख्वाब अपनी मादरी जुबान च आंदे सो एज अ पोएट मैं तो उस जुबान शायरी करे सां जिहड़ी दे विच मैं ख्वाब देता ना मैं ख्वाब तक कहीं होर जुबान दे विच ना देख सकदा वो खाब दो ते तो पाबंदी लग नहीं सकती ये तो एक मतलब फितरती अमल है और वो भी नेटिव लैंग्वेज के थींदा पे होंदे कि नहीं तुहारे चो कोई दोस्त एक ऐसा बैठा हो जेडे को खाब कि नहीं कि होर जुबान है जाया हो मेको तो नहीं आंदा सो मैं इस वजह तू जेड़ा ना मेको बड़ी आसानी है एक ऐसी लैंग्वेज की जेड़ी दे विच मेको सीखण की जरूरत नहीं वो मेरे को मेको माँ की झोली मिली हुई है और मैं बड़ी आसानी के नाल अपना कथारसिस कर सकता अच्छा मैं रसूल हमजा तौफ की गल करा पाया 70,000 बंदा उसकी जुबान को समझदा है जेडे वेले उन्हें शायरी शुरू की थी अच्छा उस तो पहले उन्होंने जड़ियाँ दो जनरेशन हैं उसका दादा और उसका वालिद महमूद जड़ा है वो एक दौर गुजार चुके हैं यानी कि उन्होंने शायरी जी आलमोस्ट 50 ईयर प्लस उन्होंने घर की शायरी है उस बावजूद जी उसकी आवार उसकी जुबान का ना है सो जी जुबान आवार है वो उस टाइम 70,000 बंदा सिर्फ समझ सकता होंगे है और वह रसूल हमजा तौफ है कि जो पूरी दुनिया के ट्रांसलेट करके पढ़ाया जाता बट इट्स मीन कि लैंग्वेज इज नॉट मैटर तुसा उस लैंग्वेज कितना वड्डा अदब तखलीक कर सकते हो और एक मतलब है कि एक सदिया की खेद होंगी इस नहीं होंगे कि अज मैं इतने खलोता तो मैं कल मैं को पूरी दुनिया के पढ़ावे नथिंग अगर मैं उस किस्म का काम करे सौ उस तहकीक थी सी उस थीसिस थी सन वो लिंग्विस्टिक लोग काम करे सन मुख्तलिफ किस्म के प्रोसैस चु थी कि एक लैंग्वेज जी हले वो बहुत सारे लोगों के नाल अगे वांगे वधदी है तो बहरहाल असा जड़े मियांवाली के लोग अच्छा इतने एक मैं चीज़ दसी वाँ साकू अक्सर जड़े ना दोस्त पुछते हैं भाई सारी मियांवाली की लैंग्वेज के बारे इस दो कंसैप्ट दो स्कूल ऑफ थॉट हैं कुछ अरसा पहले अजमल नाजी साहब एक क्लेम किया भी सारी जी जुबान है मियांवाली की वो एक अलहदा जुबान है जिसको मियांवाल भी आख सकते हैं अच्छा उन्हें दावा तो किया अच्छी गल है होना चाहिए है लेकिन उस वर्कआउट न थे असा जड़े वेले लिखना शुरू किया है सन 2001-02 दे विच तदन तू गिन के हूँ तई असा तो ये देते पे भाई ना तो असा पोटवारी हैं ना असा पंजाबी हाँ ना असा पछतो बोलते हाँ सारा 90% लहजा जड़ा है वह सराइकी नाल मिलता है अच्छा जुबान के वेले जिन मिसाल के तौर पर असं इतों जोड़े वेले निकलते हैं तो सारे दाऊद खैल के जोड़े दोस्त हैं वो कबाब को कुआब आ दे कुआब आ दे ठीक है अच्छा इन यार मुख्तलिफ किस्म के सारे को लफ्ज मौजूद हैं असं लफ्जों की बुनियाद पर कि रहेंगी जुबान को एक नखेड़ ना सकते अच्छा एक काम हो गया तो दुनिया के हज़ारा जुबान हैं हर 14 किलोमीटर तो बाद एक नवी जुबान बने वह तो उसका निसाब बने वह तो असं बच्चों को पढ़े तो जुबान को मजाक तो है नहीं ना असं उस प्रोसैस से पूरा मौजूद है देखना यह पौधे भाई कितने ही मरकज मौजूद है जुबान का तो उसको फॉलो करना पौधा हो दुनिया के एक अकुलिया मौजूद है कि एक अल्फाबैट तो एक साउथ प्रोनसिएशन जिसमें असं आते हैं ये दो चीज़ें जो डिफ्रेंशिएट क्रिएट करेंदियाँ एक जुबान को दूजी जुबान मिसाल के तौर पर
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚਾਰ ਅਲਫਾਬੈਟ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਸਿਵਾਏ ਸਿੰਧੀਆਂ ਦੇ। ਅਸਾਂ ਡਾਲ ਏ ਅੱਛਾ ਸਾਡੇ ਉਹ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਜ਼ਾਫੀ ਹਰੂਫ ਦਰਜੀ ਨੇ ਅਲਫਾਬੈਟਸ ਨੇ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਡਾਲ ਏ ਲਫ਼ਜ਼ ਡਾਲ ਏ ਨਾ ਡਾਲ ਏ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਸਾਂ ਡਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਉਸਨੂੰ ਡਾਡਾ ਕੋਈ ਬੋਲ ਲਿਖਾਵੇ। ਅੱਛਾ ਨੂਨ ਕੋ ਅਸਾਂ ਡੂਨ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਸੱਜਣ। ਅੱਛਾ ਗਾਫ ਕੋ ਅਸਾਂ ਗਾਫ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਜੰਗ। ਜੀਮ ਕੋ ਜੀਮ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਜੰਗ ਜਿਹਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਗਾਫ ਕੋ ਗਾਫ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਗਾਂ। ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਵੈ ਸਿਵਾਏ ਸਿੰਧੀਆਂ ਦੇ। ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਟਰੈਵਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਨਾ ਸਾਡੇ ਪੋਟਵਾਰੀ ਦੋਸਤ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਵਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੋਸਤ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਈ ਨਗਰੋਲਾ ਲੱਗਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਰਾਇਕੀ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਹਿਜਾ। ਅੱਛਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਹਿਜਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬਈ ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਤੁਹਾਕੂ ਤਾਂ ਬਿਹਤਰ ਬੋਲਣੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬੋਲ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਲਹਿਜਾ। ਅਸਾਂ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ। ਅਸਾਂ ਬੜੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤਵਾਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਾਰ ਸੌਤਾਂ ਹਨ ਇਹ ਸਿਵਾਏ ਸਰਾਇਕੀਆਂ ਦੇ ਸਿੰਧੀਆਂ ਦੇ ਔਰ ਮੀਆਂਵਾਲੀ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ। ਬੜਾ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਪੋਟਵਾਰੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਹਿੰਦ ਕੋ ਜਾਂ ਪਸ਼ਤੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਆਉਂਦਾ। ਬਾਕੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਟਰ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਮਾਮਲਾਤ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਲੋਕ ਔਰ ਆਰਟ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ। ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਮਾਮਲਾਤ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਨਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਹੀ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕੂਲ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਡਿਸਟਰਬ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਵਾਇਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨ ਦੀ। ਬਹਿਰਲ ਇਹ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਜ਼ਹਿਨ 'ਚ ਆਈ ਕਿ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਵੇਲੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਕਾਇਦਾ ਪ੍ਰਿਪਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਸਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੋਈ ਹੋਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇ ਸਕਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮੀ ਬੜੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੇਅਰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਨਾਸਿਬ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਵੱਧ ਯਾਰ ਜੀਏ ਜੀਏ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਬੜੇ ਤੰਗ। ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗਜ਼ਲ ਦੇ ਕੁਛ ਸ਼ੇਅਰ। ਕਹਿੰਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਪਰਦਾ ਰੱਖੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਪਰਦਾ ਰੱਖੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਪਰਦਾ ਰੱਖੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਯਾ ਰਾਵਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਸੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਪਰਦਾ ਰੱਖੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਯਾ ਰਾਵਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਸੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਸਹੀ ਜ਼ਿਕਰ ਥੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਸਹੀ ਜ਼ਿਕਰ ਥੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਯਾਰ ਯਾਰੀ ਨਾ ਸਹੀ ਸ਼ਾਰਦਾਰੀ ਤਾਂ ਹੈ, ਯਾਰ ਯਾਰੀ ਨਾ ਸਹੀ ਸ਼ਾਰਦਾਰੀ ਤਾਂ ਹੈ, ਚਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਮਿਲੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਯਾਰ ਯਾਰੀ ਨਾ ਸਹੀ ਸ਼ਾਰਦਾਰੀ ਤਾਂ ਹੈ, ਚਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਮਿਲੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮਰ ਵਣੇ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਮਰ ਵਾਂ, ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮਰ ਵਣੇ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਮਰ ਵਾਂ, ਯਾਰ ਬੋਲਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸੁਚੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮਰ ਵਣੇ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਮਰ ਵਾਂ, ਯਾਰ ਬੋਲਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸੁਚੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਵੱਧ ਜ਼ਹੀਰ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਦਰ 'ਤੇ ਆਇਆ ਤੂੰ ਨਾ ਸ਼ਾਂ ਪੁੱਛੀਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਹਾਵਰੇ ਡੇਠੇ ਹੋ ਸਨ ਇਸ ਗਜ਼ਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਉਹ ਲਿਟਰੇਚਰ ਜਿਹੜੇ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਵੀ ਚਾਚਾ ਨੂਰਨ ਨਮਾਜ਼ ਥੀ ਗਈ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਦੋਲ ਬਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਦੀ, ਮੈਂ ਕਹੀਂ ਹੋਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅੱਛਾ ਉਹਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਥੀ ਤਾਂ 50% ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਓਰਿਜਨੈਲਿਟੀ ਉਹ ਖੋ ਵੀ ਸੀ ਨੇ। ਮਿਸਾਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਮ ਮੁਖਤਸਰ ਤੱਕ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨਾ, ਇਹਦੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਪਈ ਕਾਪੀ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਟਰਾਈ ਕਰਾਏ, ਕਿਤਨੀਆਂ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਯੂਸ ਕੀਤੇ। ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਵਸਤੀ ਕੋ ਛੋੜਿਆ ਹਾਂ, ਅੰਧਾਰਾ ਗੁਪ ਹਾ ਅਜੀਬ ਚੁੱਪ ਹਾ ਅਜੀਬ ਧੁਨ ਹਾ ਦਿਮਾਗ ਸੁਣ ਹਾ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਵਸਤੀ ਕੋ ਛੋੜਿਆ ਹਾਂ, ਬੁਕੈਣ ਮੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਸੁਣ ਕੇ ਮਰ ਗਈ ਹੈ, ਹਵਾ ਦੇ ਹੋਂਦਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੱਤਰ ਹਲੇਂਦੀ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਮਸੀਦ ਦੇ ਡੂ ਮਨਾਰ ਹਿਕ ਬੈ ਕੂ ਆਖਦੇ ਹਨ ਸਾਰੇ ਵਾਂਗੂ ਵਿਛੋੜਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਪੰਧ ਪੰਧੇੜੂ ਦੇ ਵਸਤੂ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਸ਼ਤੂਤ ਟਾਲੀ ਅਤੇ ਬੇਰ ਜਿਵੇਂ ਮਸੇਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਲੇਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹਨ, ਨਾ ਮਹਿਦੀ ਹਸਨ ਦੀ ਕੂ ਬਕੂ ਗਾ ਕੇ ਚਾਚੇ ਨੂਰੇ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਸ਼ਰਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਜ਼ੂ ਦਾ ਦੋਲ ਵਗਿਆ, ਅਜੀਬ ਚੁੱਪ ਹਾ ਤਲਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਂਦਰ ਤਰੁੱਟ ਪਿਆ ਹਾ, ਮੈਂ ਮਹਿੰਦੀ ਵਾਰੀ ਜਹਾਨ ਵਿੱਚ ਹਿਕ ਜਹਾਨ ਹੱਥ ਨਾਲ ਬੋੜਿਆ ਹਾ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਵਸਤੀ ਕੋ ਛੋੜਿਆ।
तो ओ उसकी ट्रांसलेशन बड़ी मुश्किल थी मेरी ओदी किथई ने किथई वां की रफीला साहब हुन के वेले एक्सपर्ट इन कर देन पे गुटन खुश थी मैं वो रिक्वेस्ट करना पे तुसा केड़ी गाद पे गजल ओ डोड़ा है असल डोड़ा सर ए काफी तो बाद सरायकी दा जड़ा मजबूत ट्रेन जड़ा जड़ी सिंफ है ओ डोड़ा है। अच्छा डोड़े दे विच सब तू जड़ा अहम शायर है सरायकी दा ओ अहमद खान तारे के अल्लाह बख्शे 3 साल पहले उन्होंने इंतकाल थिए उन्होंने एक डोड़ा मैं तो पहले सुना रहना कि असा कलिया पढ़ पढ़ अंज थी गए जुल केंदे कोल नमाज पढ़ो असा कलिया पढ़ पढ़ अंज थी गए जुल केंदे कोल नमाज पढ़ू हाथ बद भावे हाथ खोल पढ़ू ए खोल न खोल नमाज पढ़ू हाथ तस्बी मस्जिद रक्स करूं गल पा के दोल नमाज पढ़ू इतना तारे खतरे ना हो मुंडू हो मस्जिद गोल नमाज पढ़ो। तो ओ डोड़े को एक बड़ा मतलब है कि जिन्हें उस एक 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 लैंड में को बड़ी पसंद है अहमद खान तारिक साहब भी कि जदा मरण है चूंकि जेड़ा सारे को ए बेट दा इलाका है कच्चे दा इलाका है ओ मतलब है कि सिंध तई इस दे विच जरिए मुआश माल मवेशी पालना है लोगों ने मैं तो गुजारिश पहले इसी को शुरू कर गया भी लैंडस्केप दे नाल लैंग्वेज टूटदी पई हुंदी उस लिटरेचर टूटदा पिया हुंदा। अच्छा उन्होंने वास्ते सब तो कीमती चीज़ जी है ना चूंकि उन्होंने मुआश उस जुड़ी हुई वो है माल मवेशी उस एक डोड़े की लैंड है को कि जदा मरना है तारिक आम मरा शाला माल मरियों को क्यों आ तो वो इतनी खूबसूरत लैंड उस मिलती हैं उस डोड़े दे तो डोड़े तो मैं मुतासर थे मैं बहुत घट लेकिन डोड़े चूंकि मैं म्यूजिक दे इतना ज़्यादा काम नहीं किया ये तो जिए जिए नहीं दोस्त गावने शुरू थी गए तो बस लैंड लग गई नहीं तो मैं आप जड़े ना कोशिश नहीं की थी हालत है कोई इस किस्म का काम करने की चूंकि मैं शुरू तो किताब का बनना मैं किताब से काम किया 18 साल से डोड़ा भाई आदे भैन वो मैं तो कुछ सुना लेना कि आ दर्द पुराने थी गए हैं रात रोवण दी तदबीर बना आ दर्द पुराने थी गए हैं रात रोवण दी तदबीर बना दे पेरा को वत कैद नवी वत मण मण दी जंजीर बना तंग पलकां ते कुछ ख्वाब सचे कोई कूड़ी जी ताबीर बना एक शख्स थे आ दीवार खड़े हुण तकड़ा थी तस्वीर बना मैं होगा हैं मैं सुना लेना असल दोस्त जेड़ी सुनी हुई होंगी तो बंद कोशिश करें दे ना सुनावे लेकिन जित बंद वेंदे अच्छा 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 सुन मैं सुना लेना उस पहले कुछ गजल दे दू त्रै शेर मैं सुन जवाब दितिया है भावे कहते सवाल कीते कमाल कीते जवाब दितिया है भावे कहते सवाल कीते कमाल कीते असादा जा जाते यार साडे जो हाल कीते कमाल कीते असादे वहमो गुमान विच भी ना आज हुई में जुदाई कोसी एक काम रकीबा वड़ी मुआरत दे नाल कीते कमाल कीते किताई पराए फसाद कीते किताई जाती मुफाद कीते किथा किथा सा को दोस्तां इस्तेमाल कीते कमाल कीते किताई पराए फसाद कीते किताई जाती मुफाद कीते किथा किथा सा को दोस्तां इस्तेमाल कीते कमाल कीते निखड़ गया भी तो पहले वांगू बीमार कुर्सी ते आवणा नहीं जहीर तें भी तो घर को हस्पताल कीते कमाल कीते ओ मैं सुना देना घर वांग अच्छा मोबाइल का मसला नहीं सब तो ज्यादा जेड़े तंग लोग कीते ने टिकटॉकर्स कीते तुरा तुरा के मार सटे ने मम्मी ओ वॉइस चाहिए दे उन्हें तू टूर के आवने तो तू टूर के मैं टुरा टुरा के मैं चकड़ मशीन मरा के सिर दे घर मैं छुट्टी के के पिया मैं के तू सा जानो ते ओ सारे तू ते की है नहीं फार्म नहीं वो तो चलती पई हो तो रोजी रोटी है घर वांग ये नहीं घर वांग ये नहीं जिया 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 नहीं घर वांग जिया नहीं जिया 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 नहीं दिल कित्थे देवने तेरे कोल पिया नहीं दिल कित्थे देवने तेरे कोल पिया नहीं असा तू सोने दिल सुनिशिया नहीं असा तू सोने दिल सुनिशिया नहीं बा लगा इश्के
बर्फ लठी है ने भाल गैश के बर्फ लठी है नहीं जिया सौख गैश के देखो वाले थी है नहीं जिया जिया सौख गैश के देखो वाले थी है नहीं जेंदा भी ओ बने हो सारे तू तकी है नहीं जेंदा भी ओ बने हो सारे तू तकी है नहीं लगदा जहीर है देख देख ही है नहीं बस ज़हीर अहमद महारवी हमारे लिए इंतहाई एजाज़ की बात और चूँकि वक्त बहुत कम है इंशाल्लाह आपको कभी एक बड़ी नशिस्त पर बुलाएंगे बहुत सी बातें यकीनी तौर पर हम मज़ीद भी सुनना चाहते थे लेकिन चूँकि वो वक्त की कमी के बायस वो मुकम्मल नहीं हो सकी बहरहाल इंशाल्लाह ये आपकी अपनी अकेडमी है और हम इंशाल्लाह आपको गर्मियों के बाद ज़रूर दावत देंगे और अब आखिर में मैं गुजारिश करूंगा डायरेक्टर किस्सा अकेडमी सर माजिद जहांगीर खान साहब से कि वो अलविदाई कलमात जो तारीफ़ी कलमात शुक्रिया के कलमात अदा करने के लिए यहाँ पर भाई आपकी तारीफ में सर माजिद जहांगीर खान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं सबसे पहले अपने जो मेहमान हैं उनका बहुत ही मशहूर हूँ कि उन्होंने हमें वक्त दिया और हमारी अपनी ज़बान में हमें बहुत सारी ऐसी बातें सुनाई जिससे हम लोग काफ़ी महजूज हुए और मुझे आज ये सेशन में बड़ी खुशी हो रही है कि जब मैंने ये सफ़र शुरू किया था तो इस अकेडमी का नाम एक साइंस अकेडमी के नाम से था लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे लोग मेरे साथ मिलते गए और जैसे जैसे लोग ख़ास तौर पर लैंग्वेज के लोग अदब के लोग जैसे आज मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ पर तो ये काफ़ी हमारे लिए एक फ़ख्र की बात है कि हम लोग मियांवाली में एक ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ और ऐसा माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह जब तक हमसे कोशिश हो सकेगी हम पूरी कोशिश करेंगे कि अपनी ज़बान का तारुफ़ अपने ज़बान के जो लोग हैं उनसे मोहब्बत और अपने जो इलाका के जितने भी हमारे तौर तरीके हैं हमारा कल्चर है हमारी रिवायात हैं सो इनसे मोहब्बत करना भी हमारी असल पहचान हुआ करती है सो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैं उम्मीद हूँ कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त के साथ ये चीज़ साबित करेंगी कि हमारे ये जो आज के छोटे सेशन हैं ये बहुत ही इंशाल्लाह कामयाबी की तरफ हमें लेके जाएंगे और मैं दुआगो हूँ आप सब बच्चों के लिए भी और अपने इस एकेडमी के लिए भी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग दुआ करें हमारे लिए भी कि हमारे लिए अल्लाह ताला ऐसी आसानियाँ पैदा करें उसके बाद मैं यहाँ पर अभी जो मेहमान हमारे यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे मैं उनसे भी ये गुजारिश कर रहा था के स्टार्ट में हमारे पास बैठे हैं हमारे रिस्पेक्टेबल हमारे किस्सा एकेडमी के बहुत ही मायानास टीचर माजिद बशीर साहब इनकी ये ख्वाहिश है और मैं अपने मेहमानों से भी ये जिक्र कर रहा था कि हम लोग किस्सा एकेडमी के नाम से एक डिबेटिंग सोसाइटी कायम करने जा रहे हैं और हमारी ये ख्वाहिश होगी कि ऐसे जो लोग हैं जो अदब से मोहब्बत रखने वाले लोग हैं या जो जिनका असल सब्जेक्ट है ये चीज़ चूँकि मैंने अब स्टार्ट में बताया कि ये साइंस एकेडमी थी और हमारे लिए ऐसी चीज़ों को क्रिएट करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था लेकिन ऐसे लोगों का हमारे साथ आना और हमारे साथ मिल के बैठना तो ये हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है तो डिबेटिंग सोसाइटी का हम एक प्लान रखते हैं तो इंशाल्लाह वो डिस्ट्रिक्ट लेवल से हम शुरू करेंगे उसमें हम अपने जो जितने भी हमारे एक साल में पाकिस्तान के लिए हमारे इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से 12 रबीउल हो गया जैसे हमारे रमज़ान शरीफ के हवाले से ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तान जैसे 14 अगस्त हो गया 23 मार्च हो गया तो इस तरह के हम इवेंट्स के ऊपर इंशाल्लाह किस्सा एकेडमी के थ्रू हम लोग एक डिबेटिंग सोसाइटी कायम करेंगे जो डिबेट्स के यहाँ पे इंशाल्लाह मुकाबला जात हुआ करेंगे और इसमें हम प्राइजेस भी इंशाल्लाह रखेंगे तो मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि अभी आप लोग अपने सेकेंड ईयर में हैं कुछ बच्चे कुछ फर्स्ट ईयर में हैं कुछ लैंग्वेज में हमें स्पेशल क्लासेस के लिए यहाँ पर ज्वाइन कर रहे हैं तो आप जहाँ कहीं भी रहें जैसे भी रहें अल्लाह ताला आप सबको कामयाब रखें लेकिन एक चीज़ अपने माइंड में रखना है कि ये जो किस्सा एकेडमी किस्सा मियांवाली की नाम से जो पेज है इससे मोहब्बत करेंगे तो इंशाल्लाह हमारे लिए ये बहुत बड़ा एक फीडबैक होता है जो हमें आगे बढ़ने में हमें हेल्पफुल होता है
तो इसको भी लाजमी ज्वाइन करें, और जब भी इस किस्म के इवेंट होया करें तो उसको ज़रूर आगे प्रोसीड किया करें, उसको फॉरवर्ड किया करें, ताकि हमारा ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे इस्तेफादा हासिल करें। तो मैं आखिर में फिर ज़ियाउल्लाह कुरैशी साहब और ज़हीर मारवी साहब, आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ कि आपने किस्सा अकेडमी को ये इज़्ज़त बख्शी। तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया, और अपने जो आपके शेर हैं उनके ऊपर हमने सुने, और ख़ास तौर पे इस सेशन की जो सबसे अच्छी बात थी वो ये थी कि ये तीनों लैंग्वेजेस का एक बहुत ही खूबसूरत इम्तिजाज था, कि स्टार्ट इंग्लिश से हुआ, फिर उसके बाद उर्दू पे पहुंचा, और ज़हीर साहब ने आके उस नू का सरेक की बड़ा छोड़ा। तो मैं भी अपना एंड इसी चीज़ पर करूँगा। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, और इंशाल्लाह आप और हम से ही ये मुलाकातें हैं, तो ये प्यार की मुलाकातें हों, खुशी की मुलाकातें हों। अल्लाह ताला हमें ऐसे बहुत सारी जगह पे इकट्ठे होने की तौफीक भी दें, और हमें एक दूसरे से प्यार मोहब्बत करने की तौफीक दें। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच।